मैं वंदना राठौर। मैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत महादेव एजुकेशनल सोसाइटी से एफटीसीपी फील्ड टेक्नीशियन कंप्यूटिंग एंड पेरिफेरल का कोर्स पूरी कंप्यूटर्स हरदोई के माध्यम से कर रहे हैं। आज हम सीखेंगे रैम का इंस्टॉलेशन। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, ये एक पीसीबी बोर्ड है और ये रैम स्लॉट्स है जिसपे कि रैम हम फिक्स करते हैं या इंस्टॉल करते हैं। कंप्यूटर की दो प्रकार की मेमोरी होती है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी मेमोरी के अंतर्गत रैम और रोम आती है और सेकेंडरी मेमोरी के अंतर्गत हार्ड डिस्क, फ्लॉपी डिस्क एंड ऑप्टिकल डिस्क आदि डिवाइस आती है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये मेरे पास DDR2 रैम है जिसमें 7.2 पे ये नॉच होता है, 7.2 सेंटीमीटर पे ये नॉच होता है। अब हम इसे पीसीबी बोर्ड पे इंस्टॉल करेंगे। पीसीबी बोर्ड पे इंस्टॉल करने से पहले हम इसके नॉच को मैच कर लेते हैं कि ये रैम स्लॉट से मैच कर रहा है या नहीं। रैम स्लॉट से नॉच मैच करने के बाद हम इसको दोनों तरफ से पुश करते हैं और ये रैम फिक्स हो जाती है। अब ये रैम पीसीबी बोर्ड पे इंस्टॉल हो चुकी है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें।